is first element of cost, that is the material costing. Mainly we are talking about direct material. Direct material, the main details dekh rahe hain. We want to set controls on the material cost. I said yesterday also, if you can recall, most of the costing we are going to do by sitting in a factory. Think as if you are sitting in a factory. Kol koi machine aayegi, machine aake chalegi, ode andar raw material paavange, finished goods banange, bechange. Think like the environment of a factory. The first chapter relates purely to materials. Yesterday I gave you example of making a marker. Marker de andar main tuhanu panch tarah de direct material dasse. Panch direct material kede kede si? One was plastic body, one was nib, one was ink, one was airtight cap. These 4-5 direct materials were there. And I told you there are indirect materials also involved. What indirect materials? I told you there is diesel involved. There are belts involved. There are tea leaves involved. All those are indirect material. Now, when you are going to work in manufacturing company, you will not deal with 4-5 material. You may be dealing with hundreds of materials. Ek company de andar bahut sare material honge, hundreds of material honge, and material cost is normally 60-70% of the total cost. Ek major cost hai. You want to control that cost. In this chapter, you will be taught how to minimize material cost. Puri costing tuhanu dassya jayega, kharche katane kidda hai, kharchiyan nu control ch kidda rakhna hai. So this first chapter, which will take quite a lot of time, it will talk about controlling the material cost. We call it material control. I'm writing there, you can keep on writing along with me. Aaj kafi concept wala din hai, aaj kisi practical question de nahi pahunchange, kuch formula de pahunchange end de andar, and next class de andar practically practical start honge. But try to get the base. Aaj base bananda bahut important din hai. You need to understand all concepts that I'll explain today so that next time you can apply them on a practical question. Next class hopefully you'll get the booklet also, booklet print che hai. Agar nahi bhi aayegi ta kuch questions da main tonu print kad ke de danga, agar nahi aayegi hopefully you'll get the booklet. So all the base you'll be getting today. Jo aaj aayega agli class practically lagawange. What we are doing, material cost control. Under this we study three types of controls: purchase control, stores control, issues control. ये तीन मेन टॉपिक हैं जिदे नाल पूरा चैप्टर कवर होंदा, दैट इज परचेज कंट्रोल, स्टोर्स कंट्रोल, इश्यूज कंट्रोल. सिंपल सोच के देखो, मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन च सब तो पहले मटीरियल, तुहाडा मटीरियल स्टॉक कद बनेगा. व्हेन द मटीरियल कम्स फ्रॉम सप्लायर एंड एंटर्स यूर फैक्ट्री गेट, दैट इज स्टेज ऑफ परचेज. तुसी पहले की कीता होएगा, अपने सप्लायर नू ऑर्डर प्लेस कीता, तोड़े सप्लायर ने समान बनाया, भेजिया, तोड़े कोल पहुंचिया. वंस यू हैव रिसीव्ड मटीरियल, इट बिकम्स यूर रॉ मटीरियल स्टॉक, स्टॉक बन गया. फैक्ट्री गेट ते जब समान आंदा है, वी मेक देयर अ नंबर ऑफ कॉपीज ऑफ वन डॉक्यूमेंट. एक डॉक्यूमेंट बनांदे आ उते जिन्हों कहिंदे हैं गुड्स रिसीव्ड नोट. Goods received note, in short we call it GRN. Depending on company to company, edi bahut sari copies banaiyan jandiyan. Koi companies 3 copies banandiyan, koi 4 copy, koi 5 copy, alag alag color di copy banande. Any sari copies kyon banani hai? Supplier da transporter aayega, truck aayega, ek copy nu sign karke doge thappa maar ke, received in good condition. उन्हें कॉपी देती, गुड्स रिसीव्ड नोट. एक कॉपी फैक्ट्री गेट ते रखी जाती है रिकॉर्ड,
10:12 से ये वाला मटीरियल इन्नी क्वांटिटी आई रामू ने चेक की, रामू साइन करेगा उत्थे जिस बंदे ने भी क्वांटिटी चेक की है, या तोली होएगी या गिनी होएगी, व्हाटएवर। एक कॉपी ट्रांसपोर्टर ले गया, वन कॉपी इज विद गेटकीपर, वन कॉपी गोज टू स्टोर डिपार्टमेंट, स्टोर डिपार्टमेंट में कॉपी भेज दिया, देखो जी इन्ना सामान आ गया संभाल लो, 50 kg ऑफ दिस मटीरियल हैज बीन रिसीव्ड, दिस इज अ कॉपी ऑफ दैट, कॉपी समान के नाल भेज दी जाती है। वन कॉपी गोज टू फाइनेंशियल अकाउंटिंग डिपार्टमेंट, वन कॉपी कैन गो टू कॉस्ट अकाउंटिंग डिपार्टमेंट, वन कॉपी मे बी टेकन टू लैबोरेटरी, अगर उसकी कोई लैब टेस्टिंग सैंपल टेस्टिंग करनी है, 50 kg चो अद्धा किलो क्वालिटी टेस्टिंग ली जाएगा, नाल ही कॉपी GRN लगाती कि 50 kg रिसीव होया, असी अद्धा किलो भेज रहे हैं। सो इन्नी सारी कॉपीज बनदियां GRN दियां, हुण की बन गया, मटीरियल मेरा परचेज हो गया, परचेज होके जाएगा कित्थे, इट विल गो टू स्टोर। टेक्निकली स्पीकिंग स्टोर एंड वेयर हाउस आर टू डिफरेंट आइटम्स, लोग इंटरचेंजेबली यूज कर लें, किताबों वाले इंटरचेंजेबली यूज कर लेंगे, स्टोर नूं वेयर हाउस लिख देंगे, वेयर हाउस नूं स्टोर लिख देंगे, टेक्निकली दे आर डिफरेंट। टेक्निकली स्टोर इज मेंट फॉर स्टोरिंग मटीरियल एंड वेयर हाउस इज मेंट फॉर स्टोरिंग फिनिश गुड्स। वेयर हाउस इज यूज वंस यू हैव कंप्लीटेड द प्रोडक्शन एंड बिफोर द गुड्स आर सोल्ड और सेंड टू शोरूम, दे आर कैप्ट इन वेयर हाउस। सो इंटरचेंजेबली यूज कर लेंगे, ठीक है, लेकिन टेक्निकली स्टोर इज फॉर मटीरियल एंड वेयर हाउस इज फॉर वॉट, फिनिश गुड्स। सेकेंड स्टेज आ जाती है स्टोर कंट्रोल, स्टोर के अंदर समान पे है, संभालना पड़ेगा। तुसी बहुत सस्ता मटीरियल खरीद के लेके आए, यू नैगोशिएटेड विद योर सप्लायर, बहुत अच्छी क्वालिटी का मटीरियल सस्ते के अंदर खरीद के ले आए, लेकिन स्टोर च रख के खराब हो गया, बिकॉज यू डिड नॉट टेक केयर। समान लियांदे रहे उपर रखते रहे, नीचे एक्सपायर होंदा गया, उपर वाला यूज कर देंगे, प्रॉब्लम हो जाएगी। सो देयर इज अ परसन स्टोर कीपर, ही इज गिवन ड्यूटी दैट मटीरियल्स आर नॉट बिकमिंग ऑब्सोलीट इन स्टोर, उन थोड़ा ध्यान रखना पैंदा, कोई स्टोर लैवल सिखाए जाएंगे, दैट इज स्टोर कंट्रोल। जब स्टोर तो समान चला जाएगा, मटीरियल का चैप्टर खत्म हो जाएगा। मटीरियल जाएगा कितने, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को, मटीरियल बेचने लिए नहीं खरीदया, वी आर इन अ फैक्ट्री। स्टोर कीपर नू प्रोडक्शन डिपार्टमेंट वाले एक चिट्ठी लिख के देंगे, एक डॉक्यूमेंट लिख के देंगे, उसका नाम है मटीरियल रिक्विजिशन नोट। MRN शॉर्ट च कहते हैं, अगे जाके डॉक्यूमेंटेशन काम आएगी। रिक्विजिशन वर्ड कितों बनिया, रिक्वेस्ट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट इज गिविंग आ रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट टू हूम, टू स्टोर कीपर, काइंडली इश्यू दिस मटीरियल, वी नीड इट फॉर प्रोडक्शन परपज। वो मटीरियल इदा नहीं लिखते काइंडली इशू इंक ऑफ ब्लैक कलर, इदा नहीं लिखते, सारे मटीरियल्स की कोडिफिकेशन हो रखी होंगी है, कोड होंगे, क्योंकि हजार तरह के मटीरियल है, कन्फ्यूजन तो होनी नहीं चाहिए, दे राइट कोड, काइंडली इशू मटीरियल विद कोड XYZ352813, लिखता कोड, दिस मच क्वांटिटी टुडे इवनिंग। हूँ स्टोर कीपर अपने को चेक करेगा अवेलेबल है, यस, शाम को इशू कर देगा। वंस इशूड माई चैप्टर इज ओवर, बिकॉज इट डज नॉट रिमेन मटीरियल, इट बिकम्स वर्क इन प्रोग्रेस। जिदा ही प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को चला जाएगा की बन जाएगा, WIP वर्क इन प्रोग्रेस। सो मेरे चैप्टर में तो की सिखाना है, जब खरीदांगे बहुत अच्छा सोच समझ के ऑप्टीमल सस्ते तो सस्ता मटीरियल खरीदांगे। सस्ता डज नॉट मीन चाइनीज, क्वालिटी बैड नहीं कह रहा, गुड क्वालिटी एट लोएस्ट पॉसिबल कॉस्ट। अज का सा टॉपिक इतों ही स्टार्ट होगा, कुछ दिन यही चलेगा परचेज कंट्रोल। वंस इट रीचिज यू इन स्टोर, वट आर द स्टोर लैवल यू आर गोइंग टू स्टडी, 5-6 स्टोर लैवल आर देयर विच विल गेट इन स्टोर कंट्रोल। जब इशू करते हाँ तो किताबों च रिकॉर्ड जो बनाने हैं, वो रिकॉर्ड कि बनाने, आई टीच यू हाउ टू मेक स्टोर लेजर, देयर यू विल फाइंड समथिंग यू हैव डन इन अर्लीयर लैवल ऑलसो, CPDR फाउंडेशन लैवल ऑलसो, देर इज
ਫੀਫੋ ਲੀਫੋ ਵੇਟਡ ਐਵਰੇਜ ਆਈ ਹੋਪ ਯੂ ਕੈਨ ਰਿਕਾਲ ਸਟਾਕ ਵੈਲਿਊਸ਼ਨ ਨਾਮ ਦਾ ਇੱਕ ਚੈਪਟਰ ਸੀ ਬਟ ਉੱਥੇ ਫਿਨਿਸ਼ ਗੁੱਡ ਸੀ ਇੱਥੇ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਹੈ ਇਨ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ ਵਿਲ ਬੀ ਡੂਇੰਗ ਆਲ ਆਫ ਦੈਟ ਸੋ ਪੂਰੇ ਚੈਪਟਰ 'ਚ ਬਰੋਡਲੀ ਇਹ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਉਣਗੀਆਂ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ ਸਟੋਰ ਕੰਟਰੋਲ ਐਂਡ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ ਅੱਜ ਦਾ ਟੋਪਿਕ ਜੋ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ ਜੋ ਬੇਸ ਬਣੇਗਾ ਅੱਜ ਅੱਛਾ ਖਾਸਾ ਇਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਨਾਲ ਬੇਸ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਔਨ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਫੁੱਲ ਚੈਪਟਰ ਯੂ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਗੈਟ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਮਚ ਕਲੀਅਰ ਓਕੇ ਸਰ ਸੋ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ ਸਿਰਫ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਇੱਕ ਇਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਾਂਗਾ ਟਰਾਈ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਇਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਟਰਮ ਸਿਖਾਉਣੀਆਂ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਮਤਲਬ ਸਿਖਾਉਣੇ ਹੈ ਵਿਦ ਇਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਟਰਾਈ ਟੂ ਗ੍ਰਾਸਪ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਆਈ ਸੈਡ ਯੈਸਟਰਡੇ ਆਲਸੋ ਆਈ ਸੈਡ ਲੁੱਕ ਬਿਯੋਂਡ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਅਬਾਊਟ ਕੁਐਸਚਨ ਸੋਲਵ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣਗੇ ਕਲਾਸ ਹੀ ਕਰੋਗੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ 'ਚ ਕੰਸਨਟਰੇਟ ਕਰੋ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਿਉਂ ਹੈ ਇਹ ਕੈਸੇ ਇਨ ਦਾ ਐਂਡ ਆਈਲ ਬੀ ਗਿਵਿੰਗ ਯੂ ਟੂ ਫਾਰਮੂਲਾਸ ਉਹ ਫਾਰਮੂਲਾਸ ਦੀ ਵੀ ਡੈਰੀਵੇਸ਼ਨ ਦੋ ਤਿੰਨ ਕਲਾਸਾਂ ਬਾਅਦ ਕਰਾਵਾਂਗਾ ਡੈਰੀਵੇਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਲੇਟਰ ਔਨ ਲੇਕਿਨ ਟੂ ਬਿਗਿਨ ਵਿਦ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਤਾਂ ਉਹ ਯਾਦ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸਿੱਖਣੀ ਪਏਗੀ ਨੈਕਸਟ ਕਲਾਸ ਮੰਡੇ ਨੂੰ ਵਿਲ ਬੀ ਡੂਇੰਗ ਲੋਟਸ ਆਫ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਔਨ ਦੋਸ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਦੋ ਕਲਾਸਿਸ ਬਾਅਦ ਯੂ ਵਿਲ ਬੀ ਗੈਟਿੰਗ ਦਾ ਮੈਥਮੈਟੀਕਲ ਡੈਰੀਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਦੋਸ ਫਾਰਮੂਲਾਸ ਆਲਸੋ ਲੇਕਿਨ ਫਾਰਮੂਲਾ 'ਚ ਪਹੁੰਚਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਸੋ ਸਮ ਇਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਈ ਵਿਲ ਬੀ ਰੀਚਿੰਗ ਦੇਅਰ ਹੈਡਿੰਗ ਬਣਾ ਦਿਓ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ Now, first I am telling you some theoretical content, the background of this, objective of purchase control. Objective of purchase control. To get right quantity. Right quality, right price from right supplier at right time, etc. etc. ये जो गल्लां लिख रहे हैं पेपर से लिखने लिए थोड़ी हैं समझने लिए हैं ਸਮਝਣ ਲਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰਫੈਕਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਗਿਵਨ ਅ ਚੋਇਸ 10 ਰੁਪਏ ਕਿ 8 ਰੁਪਏ 8 ਰੁਪਏ ਇਜ਼ ਪਰਫੈਕਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਕੋਸਟ ਹੈ ਨਾ ਜਿੰਨੀ ਘੱਟ ਲਗਾਓਗੇ ਉਨਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇਗਾ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਲੇਕਿਨ ਕੁਆਲਿਟੀ ਖਰਾਬ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਰਾਈਟ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਪਰਫੈਕਟ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਰਮਲ ਥਿੰਗ ਅਗਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮਹਿੰਗੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਲਗਾਉਣੇ ਪੈਣਗੇ ਲੇਕਿਨ ਕੰਪੀਟੀਟਿਵ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਪਲਾਇਰ ਨਾਲ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਟ ਤਾਂ ਕਰੋ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਦਿੰਦਾ ਗਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਖਰੀਦ ਲਓ ਤਾਂ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਦੇ ਦਾਂਗਾ ਦੈਨ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਚੈੱਕ ਰਾਈਟ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਕੀ ਹੈ ਰਾਈਟ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੀ ਹੈ ਰਾਈਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਕੀ ਹੈ ਰਾਈਟ ਸਪਲਾਇਰ ਕੌਣ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਸਭ ਕੁਝ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕਮਿਟ ਕਰਤੀ ਲੇਕਿਨ ਸਪਲਾਇਰ ਰਾਈਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਐਡਵਾਂਸ ਲਿਆ ਔਰ ਦੌੜ ਗਿਆ ਯੂ ਹੈਵ ਨਾਟ ਚੂਜ਼ਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਸਪਲਾਇਰ ਰਿਪਿਊਟਿਡ ਸਪਲਾਇਰ ਛੋੜ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੈਸੀ ਦੇਸੀ ਸਪਲਾਇਰ ਕੋਲ ਚਲੇ ਗਏ ਉਹ ਪੈਸੇ ਲਏ ਐਡਵਾਂਸ ਉਹ ਦੌੜ ਗਿਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਨਾਟ ਗੁੱਡ ਸੋ ਰਾਈਟ ਸਪਲਾਇਰ ਐਟ ਰਾਈਟ ਟਾਈਮ ਵੈਨ ਆਈ ਨੀਡ ਆਈ ਸ਼ੁੱਡ ਗੈਟ ਐਟ ਦੈਟ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਲੈ ਕੇ ਰੱਖੋਗੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸਿੰਪਲ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਚੈੱਕ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਡੇਟ ਆਫ ਦੈਟ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਆਈਟਮ ਸਿੰਪਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ 10 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਆਟਾ ਜੇ ਖਰੀਦਣਾ ਖਰੀਦ ਲਓਗੇ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦਣ ਕਿਆ ਦਿੱਕਤ 10 ਦਿਨ ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 10 ਦਿਨ 'ਚ ਖਰੀਦ ਲਓਗੇ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ 10 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਮਿਲਕ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਦੁੱਧ ਅੱਜ ਖਰੀਦ ਲਓਗੇ ਨੋ ਮਿਲਕ ਪਾਊਡਰ ਖਰੀਦ ਲਓਗੇ ਯੈਸ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਔਨ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈ ਨਾ ਮਿਲਕ ਪਾਊਡਰ 10 ਦਿਨ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ ਮਿਲਕ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇਗਾ ਸੋ ਰਾਈਟ ਟਾਈਮ ਯੂ ਸ਼ੁੱਡ ਬਾਏ ਦਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਐਟ ਰਾਈਟ ਟਾਈਮ ਆਈ ਐਮ ਟੈਲਿੰਗ ਅ ਸਮਾਲ ਥਿੰਗ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੰਸੈਪਟ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਇਟਸ ਨਾਟ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਇੰਡੀਅਨ ਕੰਸੈਪਟ ਇਟ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ ਓਰੀਜਨ ਇਨ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਅਨ ਕੰਸੈਪਟ ਹੈ ਕਾਲਡ GIT ਜਸਟ ਇਨ ਟਾਈਮ ਜਸਟ ਇਨ ਟਾਈਮ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਟਰਾਈ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਡਿਫਰੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਸ ਟੋਪਿਕ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਜਸਟ ਇਨ ਟਾਈਮ ਕੀ ਹੈ ਇੱਕ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਰ ਕਹਿੰਦਾ
दैट आई डोंट वॉन्ट टू कीप एक्स्ट्रा स्टॉक्स, एक्स्ट्रा स्टॉक नहीं रखने। मेरा कस्टमर मैनू कहिंदा मैनू यह समान कल 2 बजे तैयार चाहिए फैक्टरी गेट से, कल 2 बजे फैक्टरी गेट से तैयार चाहिए। और इस मैनुफैक्चरर नू पता है इट टेक्स 30 मिनट्स टू प्रोड्यूस इट, 30 मिनट्स टू प्रोड्यूस इट। सप्लायर नू ऑर्डर करता 1:30 ते मटीरियल फैक्टरी गेट ते आ जाना चाहिए कल, आज नहीं कल, कल 1:30 बजे फैक्टरी गेट ते मटीरियल आएगा, आधा घंटा प्रोसैसिंग करेंगे, 2 बजे बन जाएगा, कस्टमर ले जाएगा। मजा आ गया, ना मटीरियल का स्टॉक रखना पिया कभी, ना ही फिनिश गुड्स का स्टॉक रखना पिया, सिर्फ WAP स्टॉक रहा, वह भी 30 मिनट्स। वर्क इन प्रोसैस तो चले गए ना, मैनुफैक्चरिंग जो तो खत्म कर नहीं सकते। वट दे हैव डन, दे हैव इलिमिनेटेड मेजर स्टॉक्स इन देयर बिजनेस। बट एक कंसेप्ट कितने चलता है, इंडोनेशिया, इंडिया से चलाना पॉसिबल ही नहीं है। वेयर इज द एटीट्यूड, वेयर इज द इंफ्रास्ट्रक्चर, वेयर आर द पॉजिटिविटीज। सप्लायर ने कहा कल 1:30 बजे आ जा, परसों 1:30 बजे आ रहा है, उन्होंने कहा लेट क्यों आ गया, ट्रक और रस्ते ट्रक पंचर हो गया सी। एटीट्यूड बता की हो गया, एक दिन ही लेट है फिर की हो गया। मीन्स आई से आई विल पुट अ केस अगेंस्ट यू, आई विल सू यू। कहना कर दो केस, केस तो कौन डरता है, लीगल सिस्टम कोई नहीं सपोर्ट कर रहा। सो प्रॉब्लम्स है इंडोनेशिया, इन दोज कंट्रीज दे आर वेरी स्ट्रिक्ट, दे हैव एटीट्यूड ऑफ पंक्चुअलिटी, एवरीथिंग इज देयर। सो ऑब्वियसली दे आर एबल टू गेट द बेनिफिट्स आउट ऑफ। साढ़े तो की है अडेप्टेड GIT सिस्टम चलाते हैं, अडेप्टेड मतलब थोड़ा चेंज करके, भाई एक दो दिन का स्टॉक तो रख लो, एक दो दिन का मार्जिन तो रख लो, अदरवाइज की थोड़े जो नोट्स हैं वो प्रिंट होकर कल आने से, हूँ शायद कल आने सेम प्रॉब्लम यार, GIT वाली सेम प्रॉब्लम, कल आने से कल थोड़ी क्लास स्टार्ट सी, आई हैड टू गिव यू दोज नोट्स, बट नहीं मेरा प्रिंटर कहता वाजपेयी नूं श्रद्धांजलि दे रहे हैं सी। मैं क्या दे लो, अज तो आ जाने चाहिए सी, फिर भी कहिंदे नहीं श्रद्धांजलि ज़्यादा दे रहे हैं, हूँ कल कहेगा संडे है, जे परसों सवेर तक नहीं आएंगे व्हाट आई विल बी डूइंग, आई विल बी प्रिंटिंग द क्वेश्चन एंड गिविंग इट टू यू। ताई मैं कह रहा शायद, क्योंकि GIT मैं उन्होंने कहना आई विल सू यू, कहिंदा कर लो कोई गल नहीं, केस का क्या, पहले भी बहुत चल रहे, एक होर सी कहिंदा विजय माल्या नहीं डर रहा, 1 करोड़ का केस चल रहा है, मैं तो की है 2-4 हज़ार रुपये की चीज़ है, कोई केस नहीं चलेगा। सो व्हाट आई एम सेइंग, GIT हेल्प्स यू व्हाट इलिमिनेट ऑल टाइप्स ऑफ स्टॉक एक्सेप्ट WAP छोटा मोटा होंदा है, बाकी इलिमिनेट होता है। सो एट राइट टाइम, उसी कॉन्टेक्स्ट है इंडोनेशिया वाले, राइट टाइम 1:30 बजे हो सकता है, इंडियन कॉन्टेक्स्ट 2 दिन पहले मंगा लो, दैट इज द राइट टाइम। सो यू हैव टू अंडरस्टैंड दीज थिंग्स फॉर श्योर। नाउ आई एम मेकिंग एन एग्जाम्पल, मैंने तुम्हें जो समझाना है परचेज कंट्रोल, उस कंसैप्ट का नाम है इकनोमिक ऑर्डर क्वांटिटी, इकनोमिक ऑर्डर क्वांटिटी। इकनोमिक मीन्स सब तो सस्ती ऑर्डरिंग क्वांटिटी, अंडरस्टैंड विद एन एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल समझावांगा उहदे नाल सारी चीज़ां क्रिस्टल क्लीयर हो जाणगियां। यू वॉन्ट टू अंडरस्टैंड हाउ टू कैलकुलेट इकनोमिक ऑर्डर क्वांटिटी ऑफ मटीरियल, हर मटीरियल ही असीं कंप्यूट करना चाहते हैं। टेकिंग एन एग्जाम्पल, लेट अस से आई एम अपॉइंटेड परचेज मैनेजर इन सम मार्कर कंपनी, किसी मार्कर कंपनी ने नवी कंपनी खुली, जो कल प्लानिंग कर रहे थे कि मार्कर बनावांगे, उन्होंने मैनु परचेज मैनेजर अपॉइंट कर लिया। नाउ आई आइडेंटिफाई एनुअल रिक्वायरमेंट ऑफ इंक इज प्रोजेक्टेड 24 लाख लीटर्स। अगला पूरा साल जिन्नी भी प्रोडक्शन करनी है उदा प्लान बनाया, प्लान तो पता लगा, अगले पूरे साल के दौरान 24 लाख लीटर इंक की जरूरत पेगी, इन्नी इंक खरीदनी पेगी। तो मैं नवा नवा उन्होंने परचेज मैनेजर हाँ, मैंने उन्होंने कहा दसो किहड़े सप्लायर तो खरीदना है, कदों खरीदना है, किदां खरीदना। 10-12 कंपनियां लभ लिया मैं इंक प्रोडक्शन करन वालियां, उस चो सारे दा देखिया भी ये तो बहुत बदनाम है, इन्हां दी इंक दी क्वालिटी नहीं अच्छी,
ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਲਿੰਕ ਵਿਜੇ ਮਾਲਿਆ ਨਾਲ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਦੌੜ ਜਾਣਗੇ। ਮਤਲਬ ਇਦਾਂ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀ ਕੰਪਨੀ ਪਲੱਸ ਮਾਈਨਸ ਦੇ ਕੇ ਦੋ ਕੰਪਨੀ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਦੋ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਇਹ ਗੁੱਡ ਹੈ, ਦੇ ਕੈਨ ਫੁਲਫਿਲ ਦੇਅਰ ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ। ਸੋ ਲੈਟ ਅਸ ਕਾਲ ਅਪਨ ਦੈਮ ਐਂਡ ਚੈੱਕ ਆਊਟ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਲਈ ਜਾਏਗੀ। ਸੋ ਆਈ ਫਿਕਸ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟ ਵਿਦ ਦੈਮ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਭੇਜੋ, ਆਪਣੀ ਟਰਮਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਓ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਆਏਗਾ? ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਪਰਚੇਜ਼ ਹੈ, ਆਈ ਐਮ ਪਰਚੇਜ਼ ਮੈਨੇਜਰ, ਸੋ ਦੇ ਆਰ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਆਈ ਵਿਲ ਕਮ। ਸੋ ਮੈਂ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟ ਫਿਕਸ ਕਰ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਦੋ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕੰਪਨੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਦੱਸਤੀ, 24 ਲੱਖ ਲੀਟਰ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟਰਮਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਸਮਝਾਓ, ਦੈਨ ਵੀ ਵਿਲ ਚੈੱਕ ਆਊਟ ਐਂਡ ਗਿਵ ਯੂ ਸਮ ਆਰਡਰ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਲਈ। ਸੋ ਦੋ ਕੰਪਨੀਆਂ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਪਹਿਲਾ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ, ਫਸਟ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਇਜ਼ ਕਮਿੰਗ। ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਪਬਲਿਸਿਟੀ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਵੀ ਆਰ ਅ ਵੈਰੀ ਓਲਡ ਕੰਪਨੀ, ਵੀ ਆਰ ਹੈਵਿੰਗ ਅ ਵੈਰੀ ਓਲਡ ਪਲਾਂਟ, ਵੀ ਆਰ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਿੰਗ ਮਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਟਨਸ ਆਫ ਇੰਕ, ਵੀ ਆਰ ਸੈਲਿੰਗ ਟੂ ਦਿਸ ਕੰਪਨੀ ਰੈਨੋਲਡ, ਚਾਰ ਵੱਡੇ ਨਾਮ ਬੋਲ ਦੇਗਾ, ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਬੋਲੀ ਜਾ, ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲਾਂ 'ਤੇ ਆਓ, ਵਟ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਨੋ ਫਰੋਮ ਹਿਮ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ 24 ਲੱਖ ਲੀਟਰ ਇੰਕ ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਆਰਡਰ ਦਾਂਗੇ, ਕਿਆ ਸਪਲਾਈ ਕਰ ਪਾਓਗੇ? ਹੀ ਸੇ ਸਰ, ਅੱਜ ਆਰਡਰ ਪਲੇਸ ਕਰੋ, 10 ਦਿਨ ਬਾਅਦ 24 ਲੱਖ ਲੀਟਰ ਦਾ ਟੈਂਕਰ ਆਏਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ 24 ਲੱਖ ਲੀਟਰ ਦੇ ਦੇਗਾ। ਮੀਨਸ ਗਿਵ ਮੀ 10 ਡੇਜ਼ ਟਾਈਮ ਟੂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਐਂਡ ਦੈਨ ਟੇਕ ਇਨ ਵਨ ਟਾਈਮ ਸਪਲਾਈ 24 ਲੱਖ ਲੀਟਰ ਆਫ ਇੰਕ। ਆਈ ਐਮ ਆਸਕਿੰਗ ਹਿਮ ਵਟ ਐਵਰ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਨੋ, ਆਈ ਸੇ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਰੇਟ? ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਵਨ ਟਾਈਮ ਸਪਲਾਈ ਹੀ ਇਜ਼ ਐਗਰਿੰਗ ਟੂ। ਹੀ ਸੇਜ਼ ਰੇਟ ਵਿਲ ਬੀ ₹1 ਪਰ ਲੀਟਰ, 1 ਰੁਪਿਆ ਪਰ ਲੀਟਰ ਰੇਟ ਹੋਏਗਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਟ ਆਰ ਪੇਮੈਂਟ? ਕਹਿ ਹੋਏਗਾ 1 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਧਾਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆਫਟਰ 1 ਮੰਥ ਪੇ 24 ਲੱਖ, 24 ਲੱਖ ਦਾ ਚੈੱਕ ਕੈਸ਼ ਜੋ ਵੀ ਦੇਣਾ, ਡਿਜੀਟਲ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਉਹ ਕਰ ਦਿਓ, ਲੇਕਿਨ 1 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਜਦ ਵੀ ਲੋੜ ਪਏ, ਕਾਲ ਔਨ ਮਾਈ ਨੰਬਰ, ਵਿਦਇਨ 10 ਡੇਜ਼ ਯੂਲ ਬੀ ਡਿਲੀਵਰਡ ਦਾ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਕੁਆਂਟਿਟੀ। ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਐਕਸਟਰਾ ਕਪੈਸਿਟੀ ਹੈ ਇੰਕ ਬਣਾਉਣ ਦੀ, ਕਰੋੜਾਂ ਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਹੈ, 24 ਲੱਖ ਈਜ਼ੀਲੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਦ ਆਰਡਰ ਕਰੋਗੇ ਵਿਦਇਨ 10 ਡੇਜ਼ ਯੂਲ ਬੀ ਸਪਲਾਈਡ। ਸੋ ਸਪਲਾਈ ਵਿਦਇਨ 10 ਡੇਜ਼, ਸਪਲਾਈ ਵਿਦਇਨ 10 ਡੇਜ਼, ਪੇ ਵਿਦਇਨ 1 ਮੰਥ ਆਫ ਸਪਲਾਈ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਫਸਟ ਪਰਸਨ। ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਹਾਂ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਨਾ ਕਹਿਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਸਰਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਆਉਣਾ, ਦੋਨੋਂ ਬੰਦਾ ਆਉਣਗੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਾਂ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਸੇ ਸਟੋਰੀ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਨੋਰਮਲੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਰਿਟਨ ਫੋਰਮ 'ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਰਿਟਨ ਫੋਰਮ 'ਚ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕੋਟੇਸ਼ਨਸ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ, ਪਰਚੇਜ਼ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕੋਟੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਆਪਸ 'ਚ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਦੈਨ ਦੇ ਟੇਕ ਆ ਡਿਸੀਜਨ। ਆਈ ਐਮ ਜਸਟ ਮੇਕਿੰਗ ਇਟ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਸੈਕਿੰਡ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ, ਸੈਕਿੰਡ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਜੋ ਬੰਦਾ ਆਇਆ, ਹੀ ਸੇਸ ਵੀ ਆਰ ਹੈਵਿੰਗ ਅ ਸਮਾਲ ਪਲਾਂਟ ਫੋਰ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਿੰਗ ਇੰਕ, ਕਿ ਸਾਡਾ ਛੋਟਾ ਪਲਾਂਟ ਹੈ, ਯੂ ਆਰ ਡਿਮਾਂਡਿੰਗ 24 ਲੱਖ, ਵੀ ਵਿਲ ਨੋਟ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਸਪੇਅਰ ਕਪੈਸਿਟੀ ਆਫ 24 ਲੱਖ ਲੀਟਰ ਇੰਸਟੈਂਟਲੀ। ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਮੰਗੋਗੇ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਸਟੈਂਟਲੀ 24 ਲੱਖ ਲੀਟਰ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਾਵਾਂਗੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਕਿਉਂ ਹੋ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਸਾਨੂੰ 24 ਲੱਖ ਲੀਟਰ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਫ ਯੂ ਕਾਂਟ ਸਪਲਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਚਾਹ ਕਿਉਂ ਪੀ ਰਹੇ ਹੋ? ਚਾਹ ਰੱਖੋ ਔਰ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਯੂ ਆਰ ਨੋਟ ਫੁਲਫਿਲਿੰਗ ਮਾਈ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ। ਕਹਿ ਸਰ ਗੱਲ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, 24 ਲੱਖ ਇੰਸਟੈਂਟਲੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਮੰਥਲੀ 2 ਲੱਖ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਮੰਥਲੀ 2 ਲੱਖ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ ਫੜਾ ਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਬੈਠੋ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਗਰ ਇੰਕ ਮੰਥਲੀ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕਿਆ ਦਿੱਕਤ ਹੈ? ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਮਾਰਕਰ ਥਰੂ ਆਊਟ ਦਾ ਈਅਰ, ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਮਾਰਕਰ ਬਣਾ ਦੇਣੇ, ਐਸਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਯੂਨੀਫਾਰਮਲੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਹਰ ਮਹੀਨੇ 2 ਲੱਖ ਦਏਗਾ, ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਐਕਸੈਪਟੇਬਲ। ਆਈ ਸੀ ਓਕੇ, ਟੈਲ ਯੂਅਰ ਟਰਮਸ ਐਂਡ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ, ਹੀ ਇਜ਼ ਰੈਡੀ ਟੂ ਗਿਵ ਮੰਥਲੀ ਸਪਲਾਈ, ਹੀ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਗਿਵਿੰਗ ਵਨ ਟਾਈਮ ਸਪਲਾਈ, ਵਨ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੀ ਛੋਟੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਪੈਸਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਸੋ ਮੰਥਲੀ ਸਪਲਾਈ ਹੀ ਇਜ਼ ਰੈਡੀ ਫੋਰ।
मंथली सप्लाई 2 लाख लीटर्स, रेट ही सेज ₹1 per liter. रेट वो कहता प्रिवेलिंग रेट मार्केट से सेम चल रहा है, 1 रुपया per liter, सेम रेट वी विल चार्ज. नाउ आई एम थिंकिंग एट बैक ऑफ माई माइंड, भाई साहब तुसी पहले आ जाते, अगर ये पहले आ जाता और ये वाला बंदा बाद च आता, मैं इस बंदे नूं उत्थे पकड़ लेना सी. मैं कि इन्नी बल्क परचेज कर रहे हैं, थोड़ा सा रेट घटाओ. इतने तो 2-2 लाख खरीद रहे हैं, इतने कट्ठे 24 लाख खरीद रहे हैं, तो होलसेल रेट तो रिटेल रेट तो घट ही होंगे ना. अगर ज़्यादा क्वांटिटी खरीदो, मैं मार्केट जावा 1 किलो प्याज लेने हैं तो रेट बोलेगा, जो बोलेगा ले लेंगे. पंसेरा लेने हैं कुछ तो रेट घटेगा, 1 रुपए का 99 पैसा भी कर लेंदा मेरी कंपनी का कितना फायदा होता. आई वुड हैव नेगोशिएटेड, लेकिन मैंने वो रेट नहीं पता सी, मार्केट का प्रिवेलिंग रेट नहीं पता सी. इन्हें 1 रुपये क्या, ये 1 रुपये तो ज़्यादा कह सकता है, घट तो कह नहीं पाएगा ना. मैं उन्होंने कहा मैंने बल्च 1 रुपए का मिल रहा, तू मैं महंगा कितना लगा रहा. देर ऑल टैक्टिक्स ऑफ परचेजिंग, परचेज करते समय सारी चीज़ा मायने रख दी. बट ही हैज टोल्ड सेम रेट 1 रुपये per liter. अगर साल की इंक कॉस्ट के बारे सोचोगे, हेयर ऑलसो ₹24 लाख, हेयर ऑलसो ₹24 लाख, परचेज कॉस्ट इज एग्जैक्टली सेम. अगर ये 99 पैसा होंगे, परचेज कॉस्ट अंदर की मिल गया, डिस्काउंट मिल गया. मैं वी कॉल इट क्वांटिटी डिस्काउंट, हाई क्वांटिटी के कारण जो डिस्काउंट मिलता है दैट इज कॉल्ड क्वांटिटी डिस्काउंट. सो इस टाइम पर यह रेट बराबर है, क्योंकि मैं ये वाली कॉस्ट कंपेयर नहीं करना चाहता. लेटर ऑन क्वांटिटी डिस्काउंट के क्वेश्चन आएंगे, देयर दिस रेट विल ऑल्सो बी डिफरेंट. देन सप्लाई स्टार्ट्स 10 डेज फ्रॉम ऑर्डर, उस वो हर महीने आएगी. जब पहले दिन तुम कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लोगे, 10 दिन बाद सप्लाई स्टार्ट होएगी और हर महीने आती रहेगी सेम रेट नू. वट अबाउट पेमेंट टर्म्स, वो कहता 1 महीने का उधार है. मतलब पहले महीने 2 लाख लीटर आएंगे, 2 लाख रुपए का चेक बनेगा, लेकिन अगले महीने मिलेगा, क्योंकि 1 महीने का उधार दे रहे मैं. अगले महीने नेक्स्ट सप्लाई आएगी, पुराना चेक आएगा, फिर अगली सप्लाई आएगी, पुराना चेक आएगा. 1 मंथ क्रेडिट ही इज ऑल्सो गिविंग, बट ही इज टेकिंग 2 लाख 2 लाख 2 लाख. दे वर टेकिंग 24 लाख इन द बिगिनिंग, क्योंकि सामान इकट्ठा आ रहा सी. सो ही इज गिविंग 1 मंथ ऑफ क्रेडिट हियर ऑल्सो, 1 मंथ क्रेडिट. ये सारी स्टोरी समझाने के पीछे ऑब्जेक्टिव की है, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू सम कैटेगरीज ऑफ कॉस्ट विच आई विल कंसिडर वाइल मेकिंग द डिसीजन. टोटल मेरे दिमाग 3 तरह के खर्चे हैं, जिन्हों का मतलब और बहुत सारी एग्जाम्पल्स मैं तुम्हें आज समझानी है. ट्राई टू फॉलो दैम. नेक्स्ट क्लास के अंदर मंडे में यह सब रिपीट भी करा 5 मिनट, क्योंकि प्रैक्टिकल करने तो पहले सारी बैकग्राउंड ध्यान च रहनी जरूरी है. आई एम सिटिंग इन माई ऑफिस, ए भाई साहब भी चले गए, ऑर्डर पक्का कोई नहीं करना. मैं बैठ के सोचांगा, फिर जिथे मैं खर्चा घट लगेगा दैट इज वट आई विल एक्सैप्ट. मोटा मोटा खर्चा देखो 24 लाख 24 लाख बराबर लग रहे ना, लेकिन नहीं, मैं होर भी कुछ तरह के खर्चे हैं जिन्हों बारे सोचना है. दैन आई विल गिव द फाइनल कंकलूजन. सो आई एम थिंकिंग अबाउट 3 टाइप्स ऑफ कॉस्ट, 3 तरह की कॉस्ट लिखा हूं. नंबर 1, परचेज कॉस्ट ऑफ एनुअल रिक्वायरमेंट. Option 1, Option 2, ₹24 लाख, ₹24 लाख. पे जब मर्री करना हो, मटीरियल का खर्चा तो 24 लाख रुपए है ना, क्योंकि दोनों जगह से 1 रुपये per liter सी. अगर कितने भी 99 पैसा हों तो उत्थे सस्ता पै जाता, बट इस टाइम तो दोनों जगह पर परचेज कॉस्ट ऑफ एनुअल कंजम्पशन की है सेम. ये बेसिस से डिसीजन नहीं हो पा रहा, दोनों इक्वली गुड है. 2 तरह के खर्चे होर सोच जा रहे हो, उस बहुत सारी एग्जाम्पल्स आन गई. ट्राई टू अंडरस्टैंड, ट्राई टू फोकस नाउ. सेकेंड कैटेगरी ऑफ कॉस्ट, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड हैविंग मैनी नेम्स, मोस्ट फेमस इज कैरिंग कॉस्ट, ऑल्सो कॉल्ड होल्डिंग कॉस्ट, ऑल्सो कॉल्ड
स्टोरेज कॉस्ट। सीधी सीधी अगर ना भी पता लगे, मैं बहुत सारी एग्जाम्पल दे रहा विद एग्जाम्पल इट शुड बी वेरी मच क्लियर टू यू व्हाट टाइप ऑफ कॉस्ट आई एम सेइंग इज देयर। पहली एग्जाम्पल, स्टोर रेंट एंड स्टोर रिलेटेड कॉस्ट, थोड़ा समझ के करांगे। लेट अस से मेरे को अपने कोई स्टोर रूम नहीं है, मेरी फैक्ट्री के अंदर स्टोरेज स्पेस नहीं है, सिर्फ मशीन लगी हैं, प्रोडक्शन हो रही है, स्टोर करने लिए कोई ज्यादा जगह नहीं है मेरे को। तो मैनू की है, जिते साड़ी फैक्ट्री है उसके आसपास बहुत सारे स्टोर रूम किराए पर मिलते हैं, एंड इंक हैज टू बी कैप्ट एट अ पर्टिकुलर टेंपरेचर, पर्टिकुलर ह्यूमिडिटी, पूरी प्रॉपर कंडीशनिंग करके उसे रखना पड़ेगा। वो वाला जगह है नहीं मेरे को रखन की, तो रखने लिए मैं जगह लेनी पेगी। साढ़े पिंड के अंदर बहुत सारे ऐसे स्टोर रूम किराए पर मिलते हैं। एक स्टोर रूम की कपैसिटी है 1 लाख लीटर, 1 लाख लीटर, और वो किराए पर मिलता है लेट से 500 रुपये, 1000 रुपये पर मंथ किराया, वट एवर यू टेक, कोई भी अमाउंट। अगर मैं पहले बंदे तो खरीदा, इमीडिएटली हाउ मैनी स्टोर रूम आई विल नीड टू टेक ऑन रेंट? 24 लाख आएगा, 1 लाख एक चाहता है, 24 लाख नहीं पैणगे। और अगर दूसरे बंदे तो आंदा है, देन 2 लाख आने ना, 2 स्टोर रूम ले लो किराए पर। पहले वाली सिचुएशन की होएगा, 24 किराए पर ले ले, 15 दिन बाद 1 खाली हो जाएगा, महीने बाद 2 खाली हो जाएंगे, 2 महीने बाद 4 खाली हो जाएंगे, फिर 6 खाली हो जाएंगे, हर 15 दिन बाद 1 खाली होएगा, क्योंकि 15 दिन बाद 1 लाख लीटर कंज्यूम हो जाएगा। यूनिफॉर्मिटी ऑफ कंजम्पशन थ्रू आउट द ईयर इज एज्यूम्ड। दूसरे वाले केस की है, आफ्टर 1 मंथ दोनों खाली होंगे, फिर दोबारा भर जाएंगे, फिर खाली होंगे, फिर भर जाएंगे, फिर खाली होंगे, फिर भर जाएंगे। मतलब मैक्सिमम 2 वेयरहाउसेस, 2 स्टोर रूम्स के नाल ऑप्शन 2 च काम चल जाएगा, रेंट घट पाएगा। पहली ऑप्शन च रेंट ज्यादा पाएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टोर रूम किराए पर लेने पेगे। नॉट ओनली रेंट, उत्थे दी लाइटिंग, बिजली का खर्चा, चौकीदार का खर्चा, ताले लगाने पैणगे, तालियां का खर्चा, जो भी खर्चे हैं रिलेटेड, स्टोर रिलेटेड खर्चे सारे, दे आर हाई इन ऑप्शन 1 एंड लो इन ऑप्शन 2। दिस इज 1 एग्जाम्पल ऑफ कैरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट दी एक एग्जाम्पल। सो इफ आई हैव टू से इट इज हाई इन ऑप्शन 1, लो इन ऑप्शन 2। किन्नी है मैं कोई कंप्यूट नहीं कर रहा, कंप्यूट करने की बात आएगी चीज, हले जस्ट मतलब समझ रहे हैं। दिस इज 1 एग्जाम्पल। सेकेंड एग्जाम्पल बी, स्टॉक इंश्योरेंस कॉस्ट, स्टॉक इंश्योरेंस कॉस्ट। मेरे को प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनी का एजेंट आ गया, अगेन मार्केटिंग वाला बंदा मत्थे पै गया, अगेन ही इज एक्सप्लेनिंग इंश्योरेंस करा लो, तुहाडी तां मटीरियल भी इंक है, एक तिल्ली गिरी तो पूरी कंपनी खत्म, इनफ्लेमेबल होंदी ना इंक, तो मैनू डरा रहे है कि फायर इंश्योरेंस करा लो। मैं बहुत डर गया, मैं क्या हाँ कर दो, क्या दसो सब्जेक्ट मैटर ऑफ इंश्योरेंस किन्ना है। मैं उन्हें अपने ऑफिस की खिड़की दे को लेके गया, 24 स्टोर रूम दिख रहे हैं सारे अपने, वो सारे अपने का बिल किन्ना आएगा, बहुत वड्डा, क्योंकि सब्जेक्ट मैटर ऑफ इंश्योरेंस बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा रिस्क है, ज्यादा रिस्क है तो ज्यादा इंश्योरेंस प्रीमियम है, प्रीमियम ज्यादा देना पड़ेगा। अगर दूसरी ऑप्शन होगी, मैंने कहेंगे 2 स्टोर रूम अपने हैं, बाकी कोई अपना नहीं है, बस इन्हों के अंदर ही अपना समान, 2 लाख तो इधर ही पिया होगा। सो प्रीमियम किन्ना बनेगा? थोड़ा, थोड़ा स्टॉक है तो थोड़ा प्रीमियम, ज्यादा स्टॉक है तो ज्यादा प्रीमियम। सो दिस इज एग्जाम्पल ऑफ कैरिंग कॉस्ट अगेन। सो इट इज हाई हेयर लो हेयर, क्योंकि पहली ऑप्शन के अंदर की है, 24 लाख एकदम आ गया थोड़े को, स्लोली कटेगा कटेगा कटेगा। दूसरे केस 2-2 लाख आ रहा, 2 लाख तो ज्यादा रिस्क थोड़े को नहीं है, सप्लायर को है बाकी, तो सप्लायर जब देगा तो थोड़ा रिस्क बनेगा, तद तक मेरा मटीरियल ही नहीं हो। दिस इज सेकंड एग्जाम्पल। थर्ड एंड फोर्थ एग्जाम्पल आर वेरी इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। पेपर बच्चे कन्फ्यूज होंगे हैं क्योंकि बेस नहीं होंदा, सो ट्राई टू गेट बेस। पहले मैं दोनों लिख रहा फिर समझावगा।
इंटरेस्ट कॉस्ट ऑन फंड्स इन्वॉल्व्ड। इंटरेस्ट लॉस्ट और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑन फंड्स इन्वॉल्व्ड, दोनों मिलते जुलते हैं, मतलब समझांगे इन्हों का। ट्राई टू अंडरस्टैंड क्लियरली। लेट अस से मेरी फाइनेंशियल हालत अच्छी नहीं है, एज्यूमिंग एज अ बिजनेसमैन मेरे को लिक्विड फंड्स अवेलेबल नहीं है, सो हाउ टू पे माई सप्लायर बाय टेकिंग ओवरड्राफ्ट और शॉर्ट टर्म लोन, या तो ओवरड्राफ्ट लांगा या शॉर्ट टर्म लोन लांगा। इन फर्स्ट ऑप्शन आज तो एक महीने बाद 24 लाख का लोन मेरे सिर ते आ जाएगा, सारा साल मैं उसका इंटरेस्ट देता रहूंगा। इन सेकंड ऑप्शन एक महीने बाद 2 लाख का लोन आएगा, सिर्फ पेमेंट की नहीं करनी है, 2-2 लाख हर महीने 2 लाख का लोन आएगा, 2 लाख का इंटरेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, एक महीना और बीतेगा 4 लाख हो जाएगा टोटल, 2 लाख और लोन ले लिया, एक महीने और बाद 6 लाख हो जाएगा 8 लाख। इंटरेस्ट कॉस्ट ज्यादा किस केस आएगी? फर्स्ट केस, जितने इंस्टेंटली 24 लाख लोन ले लो, यू आर गोइंग टू पे मोर इंटरेस्ट देयर। दूसरे वाले केस की है, थोड़ा थोड़ा लोन ले रहे हो, पहले 2 लाख लिया, फिर 2 लाख और लिया, फिर 2 लाख और लिया, मैं क्यों ले रहे हैं? टू पे टू माई सप्लायर, क्योंकि घर च पैसे नहीं है मेरे को। सो इंटरेस्ट कॉस्ट ऑन फंड्स इन्वॉल्व्ड इज हायर इन केस ऑफ ऑप्शन 1 एंड लोअर इन केस ऑफ ऑप्शन 2। क्लियर है? दूसरी ऑप्शन लेके चलो, मेरे को बहुत पैसा है, कितनी अच्छी फीलिंग, बहुत अच्छी आ रही, बहुत पैसा है मेरे को, बट मेरा पैसा पिया कितने है? गद्दियां च नहीं रखा हुआ, एफ डी च है, एक नंबर च है, एफ डी के अंदर पैसा है। अगर मैं सप्लायर नू पे करांगा तो मेरी इंटरेस्ट इनकम आनी बंद हो जाएगी। वट एवर एफ डी आई विल ब्रेक टू पे माई सप्लायर, आई विल स्टॉप गेटिंग इंटरेस्ट इनकम ऑन दैट, दैट इज कॉल्ड अपॉर्चुनिटी लॉस। इंटरेस्ट इनकम फॉरगोन इज कॉल्ड अपॉर्चुनिटी लॉस। इस केस इमीडिएटली एक महीने बाद 24 लाख की एफ डी तोड़ांगा, इंटरेस्ट आना बंद। इस पहले महीने बाद 2 लाख की एफ डी तोड़ांगा, फिर 2 लाख की होर तोड़ांगा, इंटरेस्ट लॉस दोनों च हो रहा है, यस, लेकिन इस ज्यादा हो रहा है, इस घट हो रहा। इंटरेस्ट इनकम फॉरगोन इज कॉल्ड अपॉर्चुनिटी लॉस, हेयर इट इज हायर, हेयर इट इज लोअर। सो अगेन दे आर ऑल एग्जाम्पल्स टू बी रिमेंबर्ड फॉर कैरिंग कॉस्ट। इस सारी डिटेल इसलिए समझाई जा रही है कि कभी भी कैरिंग कॉस्ट वर्ड ना लिखे आए, एक खर्चा लिखे आए, तुम्हें पता लग जाए कैरिंग कॉस्ट वाला इंपैक्ट है। इस टाइम पे केड़ी ऑप्शन अच्छी लग रही है? सेकंड ऑप्शन अच्छी लग रही है, सारे खर्चे घट आ रहे हैं उते, फर्स्ट ऑप्शन सारे खर्चे ज्यादा आ रहे हैं, बट एक नेक्स्ट कैटेगरी कॉस्ट करोगे उते उल्टा इंपैक्ट है। सो की आएगा? कंक्लूजन नहीं आएगा, कंफ्यूजन आएगा। एक खर्चा इधर घट है, दूसरा उत्ते घट है, हले तक सारे खर्चे इधर घट है, बिकॉज दे आर ऑल एग्जाम्पल ऑफ कैरिंग कॉस्ट, होल्डिंग कॉस्ट, स्टोरेज कॉस्ट। इज दिस क्लियर? सो मेन ये 4-5 एग्जाम्पल ही हैं, स्टोर रिलेटेड खर्चा, इंश्योरेंस, इंटरेस्ट कॉस्ट, इंटरेस्ट लॉस, दे आर एग्जाम्पल्स ऑफ कैरिंग कॉस्ट, होल्डिंग कॉस्ट और स्टोरेज कॉस्ट। अलग अलग नाम है, सेम चीज है। क्लियर है सब? नेक्स्ट आ रहे हैं सेकेंड कैटेगरी कॉस्ट, थर्ड कैटेगरी रादर, परचेज कॉस्ट असं पहले कर चुके हैं कि परचेज कॉस्ट सेम है साड़ी एग्जाम्पल्स। सो थर्ड कैटेगरी कॉस्ट इज कॉल्ड ऑर्डरिंग कॉस्ट। थर्ड कैटेगरी कॉस्ट ऑर्डरिंग कॉस्ट, ऑल्सो कॉल्ड बाइंग कॉस्ट। बाइंग कॉस्ट थोड़ा ध्यान दियो, डिक्शनरी चकोगे परचेज इक्वल्स बाय, बट इन दिस टॉपिक परचेज कॉस्ट कुछ होर है, बाइंग कॉस्ट कुछ होर है। चाहे डिक्शनरी मीनिंग सेम होए, इतने टेक्निकली दोनों के अंदर फर्क है। परचेज कॉस्ट की सी 24 लाख खरीदन की कीमत, जो बेसिक प्राइस पे कर रहे हैं, दैट वॉज परचेज कॉस्ट, बट बाइंग कॉस्ट इज समथिंग एल्स। ऑर्डरिंग तो समझो, बड़ा अच्छा समझ आएगा। कोई भी खर्चा
जो हर ऑर्डर ते हुंदा है, जद भी मैं समान मंगवावांगा वट एवर एक्सपेंडिचर आई हैव टू इनकर इज कॉल्ड ऑर्डरिंग कॉस्ट। एग्जाम्पल्स देयर, एग्जाम्पल नाल अच्छा समझ आएगा। ए इनवर्ड ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, इनवर्ड ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। वो कहते जिनी बार भी सप्लायर कहता मैं समान भेजागा, कहता मेरे को टैंकर है, ट्रक है जिदे अंदर 24 लाख लीटर आ सकता है, लेकिन किराया तुसी पे करना हर वार दा 1000 रुपये किराया। इन फर्स्ट ऑप्शन टैंकर मेरे को किन्नी बार आएगा? वन टाइम, साल च एक बार आएगा। टोटल साल दा खर्चा किन्ना होया? 1000 रुपये। दूसरी ऑप्शन च टैंकर मेरे को किन्नी बार आएगा? 12 बार, मंथली आना, मंथली आएगा। साल च किन्नी बार आया? 12 बार। किन्ना खर्चा हो गया? 12000। खर्चा ज़्यादा नहीं हो गया? पहली ऑप्शन च घट है, दूसरी ऑप्शन ज़्यादा है। इनवर्ड ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। सिमिलरली दिल्ली तो आना है समान, रस्ते च टोल टैक्स है। पहली ऑप्शन टोल टैक्स किन्नी बार बियर करना है? 1 टाइम। दूसरी ऑप्शन च किन्नी बार बियर करना है? 12 टाइम्स। ऐसे ही रस्ते च कोई ऑक्ट्रॉय होंदा, चुंगी ऑक्ट्रॉय पर एंट्री बेसिस, पर एंट्री दे अगर होंदा, सेम टोल टैक्स की तरह हो गया। आई वुड हैव बॉर्न मोर। समटाइम्स देयर इज डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस। लेट अस से इट इज इंपोर्ट, इंपोर्ट है, कस्टम्स डिपार्टमेंट तो छिड़वा के लेके आना मटीरियल, कस्टम डिपार्टमेंट तो छिड़वा के लेके आना। मेरा वकील कहता है हर बार कस्टम डिपार्टमेंट जाके छिड़वा दे 5000 रुपए। पहली ऑप्शन च किन्ने लगेंगे? 5000 वन टाइम। दूसरी ऑप्शन च 60000, क्योंकि मंथली 5000 लगेगा। सो ऑल दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ वॉट? ऑर्डरिंग कॉस्ट और बाइंग कॉस्ट। सिंपल डेफिनेशन है, एनी खर्चा विच इज इनकर्ड ऑन पर ऑर्डर बेसिस इज कॉल्ड ऑर्डरिंग कॉस्ट। सो आई एम चेकिंग दैट कि केड़ी ऑप्शन च कैसा है। एग्जाम्पल्स लिख रहे हैं, जिन्हिया बोलियां सारी एग्जाम्पल्स इत्थे लिख रहे हैं। ए इज इनवर्ड ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, बी इज टोल टैक्स, सी ऑक्ट्रॉय ऑन पर एंट्री बेसिस। वैसे तो ऑक्ट्रॉय ज्यादातर अबॉलिश हो चुके हैं, या फिर कुछ वैल्यू बेस होंगे सी, वैल्यू बेस विल नॉट कम हेयर। वैल्यू बेस इतने नहीं आएगा क्योंकि वो एंट्री से डिपेंडेंट नहीं है ना। एक बार आया कि वो तो फिर बराबर ही है, 24 लाख ही लगना है, चाहे एक बार लगे चाहे 12 बार लगे, लगे तो 24 लाख ही, लेकिन पर एंट्री है तो इतने आ जाएगा। डी डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस, ई एनी अदर कॉस्ट इनकर्ड ऑन पर एंट्री बेसिस, इनकर्ड ऑन पर एंट्री बेसिस। ये सारे खर्चे की हैं, दे आर लो इन फर्स्ट ऑप्शन एंड हाई इन सेकेंड ऑप्शन। सो सारे दे सारे खर्चे दे आर लो इन ऑप्शन वन एंड हाई इन ऑप्शन टू। सो आफ्टर थिंकिंग अबाउट ऑल दीज कॉस्ट व्हाट आई गेट इज कॉल्ड कन्फ्यूजन। पहले तो कन्फ्यूजन नहीं हो रही थी, सारे खर्चे ऑप्शन टू च छोटे लग रहे थे, वन च वड्डे लग रहे थे, लेकिन अगर हुण मैं सारा कट्ठा देखांगा आई विल फाइंड दैट आई एम अनएबल टू टेक अ डिसीजन, क्योंकि कुछ खर्चे यू कैन सी हेयर ये सारे घट हैं लेकिन ये सारे ज़्यादा। अगर ये खर्चे ज़्यादा हैं ये घट है, मैंने तो घट खर्चा चाहिए, ए वाला और ए वाला इकट्ठा कंबाइन तो हो नहीं सकता ना। आई वॉन्ट टू गेट लोएस्ट टोटल कॉस्ट एंड वट आई एम एक्सप्लेनिंग इज विद हेल्प ऑफ एग्जाम्पल वेयर देर आर ओनली टू ऑप्शन। मैं सिर्फ दो ऑप्शन दिखाई हूँ, दे कैन बी हंड्रेड ऑफ ऑप्शन। एक बंदा कह सकता है दो दो महीने बाद 4 लाख ले लो, मिसाल दे 6 ऑर्डर 4-4 लाख दे, 4 ऑर्डर ले लो 6-6 लाख दे, किन्नी ऑप्शन बन सकती हैं, बहुत सारी ऑप्शन बन सकती हैं। आई वॉन्ट टू सिलेक्ट बेस्ट आउट ऑफ दैम जिथे मिनिमम कॉस्ट बने। हुन इस चीज़ दे लई एक फॉर्मूला कढ़िया होया विच इज कॉल्ड ईओक्यू फॉर्मूला, दैट इज वट आई एम गोइंग टू टेल यू। क्या फॉर्मूला
मैथमेटिकली बेस्ड है, यस। क्या मैथ्स अज दसांगा? नहीं, दो चार दिन बाद दसांगा। लेकिन टू बिगिन विद फॉर्मूला याद करना, फॉर्मूला किस चीज है? इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। पहले दी डेफिनेशन लिखांगे, फिर ये फॉर्मूले लिखांगे। दो फॉर्मूले, एक यूनिट के अंदर, एक रुपीज के अंदर। बस अज का इन्ना ही काम है, ये दो फॉर्मूले याद करके आने, ताकि कल प्रैक्टिकली लगाओ, यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दैम। आई होप बेस इज क्लियर, दिस इज द बेस। देखो हर टॉपिक के अंदर मेरी एक सोच है कि तुम्हें बेस पता जरूर होना चाहिए। सर ये पेपर में पूछेंगे? नहीं बेटा, ये कभी नहीं पूछेंगे। ये थोड़ी नॉलेज है, नॉलेज इज वेरी इंपॉर्टेंट। पेपर में पूछेंगे नहीं पूछेंगे डज नॉट मैटर। क्वेश्चन करते समय कंफर्ट आएगा, चीजें देख के पता लगेगा कैरिंग कॉस्ट है कि ऑर्डरिंग कॉस्ट है। कंफ्यूजन नहीं, किसी भी खर्चे के नाल पर ऑर्डर लिखता तो ऑर्डरिंग कॉस्ट है। एक सवाल च एक पॉइंट आएगा, एडवांस से दस रहा, बच्चे कंफ्यूज होंगे थे। उधर लिखे कंपनी इनकर्स हैंडलिंग कॉस्ट समथिंग समथिंग समथिंग। हैंडलिंग कॉस्ट इधर आएगा कि इधर आएगा? क्योंकि होल्डिंग जैसा लग रहा है, एच से स्टार्ट हो रहा है, जी से खत्म हो रहा है। कैन यू टेल मी रीजन व्हाई? बोथ आर करेक्ट एंड बोथ आर इनकरेक्ट, लेट मी टेल यू। सर क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा पूरा, ऐदा रट्टा नहीं दे सकता मैं कि हैंडलिंग कॉस्ट की है। इफ हैंडलिंग इज डन बिफोर मटीरियल रीचेज योर फैक्ट्री गेट, देन इट इज ऑर्डरिंग। अगर हैंडलिंग ऑन द वे है तो हर ऑर्डर च करनी पड़ेगी, ऑर्डरिंग कॉस्ट हो गया। अगर हैंडलिंग फैक्ट्री गेट एंटर करने तो बाद है तो कैरिंग कॉस्ट है। सर क्वेश्चन में कैसे पता चलेगा? कंपनी नु फोन करके थोड़ी पूछोगे कि हैंडलिंग कब कर रहे हो। अगर नाल पर ऑर्डर वर्ड लिखे है तो ऑर्डरिंग है, उस क्वेश्चन पर ऑर्डर लिखा है। आज ही दस रहे हैं, जब क्वेश्चन करोगे कंफ्यूजन नहीं। नॉर्मली बच्चों पता की लगता है, वन ऑफ द रीजन, सर होल्डिंग हैंडलिंग सेम से वर्ड है तो सेम माल नहीं, ऐदा रट्टे नहीं अच्छे, ऐदा रट्टे नहीं अच्छे। अगर हैंडलिंग कर रहे हैं ऑन द वे, रस्ते दे अंदर, तो जिन्नी बार रस्ता क्रॉस करना है उन्नी बार खर्चा होएगा। हर ऑर्डर से 100 रुपए हैंडलिंग कॉस्ट है, बन गई ना ऑर्डरिंग, रस्ते से कर रहे हैं तो ऑर्डरिंग होगी। अगर 10 रुपए पर यूनिट हैंडलिंग कॉस्ट है तो स्टोर रूम च आने तो बाद है, पर यूनिट है स्टोर रूम च आने तो बाद है, देन इट इज कैरिंग कॉस्ट। सो रट्टा नहीं, कोई खर्चा कुछ भी हो सकता है। और ये साढ़े इंस्टीट्यूट वाले की करते हैं, सिंपली मजे लेंदे हैं। उन्हें पर ऑर्डर नाल लिखता, बच्चे यही सोचते हैं, ध्यान तो पढ़ते भी नहीं ना, पेपर की इन्नी टेंशन होंगी है, वो हैंडलिंग होल्डिंग उदा लगता सारे एच वाले सेम है, सारे एच ब्लड ग्रुप एच है, बस उधे पा दो। नहीं, बड़े ध्यान ना करना है। अगर पर ऑर्डर है इस कैटेगरी कवर हो गया, एनी कॉस्ट इनकर्ड ऑन पर ऑर्डर बेसिस कर दो बेटा, एंट्री नहीं है, पर ऑर्डर है, पर ऑर्डर बेसिस। सो कोई भी खर्चा जिदे नाल पर ऑर्डर आ गया, नाम जो मर्जी होए, इट विल बी कवर्ड इन ऑर्डरिंग कॉस्ट। और जो भी खर्चे पर यूनिट देते हैं फैक्ट्री गेट जान तो बाद लग रहे हैं, दे आर सर्टनली माई कैरिंग कॉस्ट। और बेसिक जब खरीदिया सी, खरीदन दे टाइम ते वो कह दे नाल वैट लगावांगे 10%, ये वो सारा परचेज कॉस्ट आएगा, दैट विल बी इन परचेज कॉस्ट। और वैट वगैरह सब जो भी इनडायरेक्ट टैक्सेज है वो ताई पाए जाते हैं इफ दे आर यूअर कॉस्ट। अगर अगो रिकवरेबल है, यू स्टडी दैट इन इनडायरेक्ट टैक्सेस, GST कर रहे हो मेरे ख्याल, सो उस कुछ इनपुट क्रेडिट का कंसैप्ट आएगा। जिदा इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलता है दे आर नॉट माई कॉस्ट, वो मेरी कॉस्ट नहीं है, वो नहीं पाते परचेज कॉस्ट। सो इट्स वेरी गुड दैट यू आर ऑलरेडी डूइंग इनडायरेक्ट टैक्स। मैं वो पॉइंट समझाना आसान है। पुराने जमाने मॉडवेट से, उस तो बाद सैनवेट आया, नाउ इट इज कॉल्ड इनपुट टैक्स क्रेडिट। सो इन्हों चो कोई भी नाम आए, अगर ऐसी कोई तुम्हें सुविधा मिल रही है तो वो तुहाडा खर्चा नहीं है, देन यू डोंट कंसिडर हेयर। सो तीन तरह की कॉस्ट है, यू नीड टू अंडरस्टैंड दीज 3 कैटेगरीज ऑफ कॉस्ट। इज दिस मच क्लियर? माई एफर्ट इज ओनली टू गिव यू दिस नॉलेज। ये सारी एग्जाम्पल याद कर लो, लेकिन ये अलावा भी कोई चीज आ जाए, यू शुड बी एबल टू पुट योर माइंड एंड टेल विच कैटेगरी इज इट इन। क्या ये परचेज कॉस्ट है, क्या ये ऑर्डरिंग कॉस्ट है, क्या ये कैरिंग कॉस्ट है। सवाल पढ़ पढ़ के ये चीजें आनी है, बहुत सारे सवाल, आई थिंक लॉट्स ऑफ क्वेश्चन आर देयर, 60-70 क्वेश्चन है इन चीजों के। जब करोगे ये चीजें बार बार आनी है, लेकिन बेसिक शुड बी क्लियर देयर। ओके, चलिए अगे लिखना स्टार्ट करो। मेन फॉर्मूले वाल पहुंच रहे, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी के मतलब से पहुंच रहे, एग्जाम्पल खत्म है आज दी। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी
refers to the quantity or monetary value of purchase at which the aggregate of annual ordering cost and annual carrying cost is minimum, provided the purchase cost remains constant. Provided purchase cost remains constant. So annual ordering and annual carrying cost is minimum, and condition is there provided purchase cost remains constant. मैं example भी यही लिया सी कि purchase cost मेरी change नहीं हुई. अगर purchase cost change हो जाएगी तो जो formula कर रहे हैं वो apply नहीं हो पाएगा. जो formula सीखने जा रहे हो उसकी condition है purchase cost नहीं बदलेगी. Purchase cost कदों बदलेगी? When there are quantity discounts. जब quantity discount का topic आएगा formula flop हो जाएगा. उधर formula नहीं लगेगा. उधर एक tabular computation तो उन्हें सिखाई जाएगी दो classes बाद. जब सीखोगे तो table बनाने सीखोगे. उस table बना बना के solve होंगे. So they are all logics that has to be made clear as we go further. Formulas likh do, heading bana do, formulas. I the date koi tension nahi leni, sirf formula yaad karke aane. Kal apply karange bahut sare questions, kal nahi sorry parson. Jab apply karange bahut sare questions, you will get all the entry cases there. EOQ in rupees. EOQ ki hai short form of economic order quantity. Kuch log optimal order quantity bhi kehnde hain. One and same thing. इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी ऑप्टिमल ऑर्डर क्वांटिटी इको चीज के दो नाम है. इन यूनिट्स फॉर्मूला इज अंडर रूट 2AB बाय सी वेयर ए इज इक्वल टू एनुअल रिक्वायरमेंट ऑफ मटेरियल in units. A word of material बहुत important है. कुछ सवाल ऐसे आएंगे उसे product दी requirement देती हुई है, production देती हुई है. I'll not consider that. I have to consider only material consumption. Material दी requirement देखनी है. Chapter का नाम याद रखो. Chapter का नाम है material costing. B is buying cost per order. बाइंग कॉस्ट मतलब ऑर्डरिंग कॉस्ट पर ऑर्डर. देखो नाम सारे पता होने चाहिए हैं, कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए. परचेज कॉस्ट एंड बाइंग कॉस्ट कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए. परचेज कॉस्ट अलग चीज है, बाइंग कॉस्ट अलग चीज है. सी इज इक्वल टू कैरिंग कॉस्ट पर यूनिट ब्रैकेट एनुअल. अगर ये डायरेक्टली ना दिता हो किदा कटने हैं सिखांगे, प्रैक्टिकल करांगे, बहुत कुछ सिखांगे नेक्स्ट क्लास के अंदर. आज का बेस पक्का करो और फॉर्मूले याद करने हैं. दो फॉर्मूले याद करने, एक हो गया. सेकंड फॉर्मूला किस चीज है? ईओक्यू इन रुपीस. सेकंड फॉर्मूला इज ईओक्यू इन रुपीस. सर सेम फॉर्मूला, सेम फॉर्मूला तो अलग क्यों लिख रहे हैं? ए और सी का मतलब अलग है. ए और सी का मतलब अलग है, पहले वाले मतलब तो हट के है. वेयर ए इज इक्वल टू एनुअल रिक्वायरमेंट ऑफ मटेरियल इन रुपीस. बी सेम है, बाइंग कॉस्ट पर ऑर्डर
ब्रैकेट ऑर्डरिंग कॉस्ट पर ऑर्डर, सी डिफरेंट है, कैरिंग कॉस्ट परसेंटेज एनुअल। अगर 25% है तो 25 नहीं लिखना, 0.25। अगर 25% है, 25 बाय 100 होता है, 25 बाय 100 मीन्स 0.25 विल बी राइटिंग, चाहे ब्रैकेट लिखना है लिख दो इन प्रोपोर्शनेट टर्म्स, ताकि याद रहे परसेंटेज सीधा नहीं लिखना, इन प्रोपोर्शनेट टर्म्स। द ओनली थिंग आई लाइक यू टू डू इज मेक अ डिस्टिंक्शन बिटवीन ए एंड सी इन बोथ द केसेस, इतने यूनिट के अंदर सी, इतने रुपीज के अंदर है। सिमिलरली सी, सी वॉज पर यूनिट हेयर एंड परसेंटेज या प्रोपोर्शनेट टर्म्स इन दिस, दे आर द डिफरेंसिस। बी बिल्कुल सेम है, अगर तुम्हें एनुअल रिक्वायरमेंट यूनिट से पता हो रुपीज का कन्वर्ट कर ही सकते ना, परचेज प्राइस ना मल्टीप्लाई कर दो, कैन बी कन्वर्टेड। इसी तरीके नाल अगर कैरिंग कॉस्ट परसेंटेज पता हो पर यूनिट कर सकते हैं, पर यूनिट पता हो परसेंटेज कर सकते, थोड़ी होर डिटेल नेक्स्ट क्लास डिटेल डिस्कस करा। आज की डेट कुछ नहीं करना, जो किया एक बार रीड कर लो, रिवाइज कर लो, और ये दो फॉर्मुले थोड़े टिप्स से हो, फॉर्मुले याद हो, एबीसी का मतलब याद हो। नेक्स्ट टाइम विल डू लॉट्स ऑफ प्रैक्टिकल्स ऑन दिस।